आज हम लोग लगाने जा रहे हैं ग्लैमर में GPS BS4। और ये देखिए इसका ये मेन कपलर है, इसमें से वायरिंग होगी। ये देखिए इसका मेन है, ये इसमें करंट आ रहा है। ये वाला चाबी का है, ये वाला तार कटेगा, ये वाला तार यहाँ से काटा जाएगा। मेन वाला तार डायरेक्ट इसमें खोसा जाएगा। ये मेन वाला तार डायरेक्ट इसमें जो है कपलर में डाल के लगा दिया जाएगा। अर्थिंग जो है इंडिकेटर वाले में, इंडिकेटर की अर्थिंग में लगेगा ये तार। देखिए अर्थिंग है, हरे कलर की अर्थिंग होती है, ग्रीन वाला तार इसमें लग जाएगा। अर्थिंग हो गई, मेन हो गया। अब ये रिले वाला जो है सफ़ेद वाला, ये 30 नंबर में जोड़ा जाएगा। सफ़ेद वाला, पीला वाला पीले में चला जाएगा। जो इन वाले में से आ रहा है वायरिंग, वो ये वाली है, जिसमें करंट आएगा वो 30 नंबर वाले में ये जोड़ दिया जाएगा। 30 नंबर वाला जिसमें चाबी में करंट आ रहा था। और ये 87 नंबर वाला वायर जो है ये चला जाएगा, जो आउट वायरिंग है जो गाड़ी की सप्लाई में जा रहा है, ये चला जाएगा। ये वाला वायर इसमें चला जाएगा। ऑरेंज वाला जो ये वायर है चाबी का इग्निशन का, ये ऑरेंज वाला ये वाइट वाले में जोड़ दिया जाएगा। ये चाबी का करंट है, ये चाबी का करंट है, ये इसमें लग जाएगा। इसको टेप वगैरह मार के GPS ऑन करके गाड़ी बंद करके अभी हम आपको दिखाते हैं। टेप मारो फटाफट। स्टार्ट है, गाड़ी क्लिक करेंगे, कमांड आएगी, कमांड पे इंजन कंट्रोल कट ऑफ इंजन आ रहा है, इस परफॉर्म करेंगे, गाड़ी देखिए लॉक हो जाएगी। अगर ये गाड़ी लॉक हो गई है। गाड़ी यहाँ से स्टार्ट नहीं होगी, मीटर में करंट वगैरह चला गया है। अब इसको जब तक रिमूव नहीं करेंगे, इसे रिमूव करेंगे, रिस्टोर इंजन कंफर्म। ओके, थैंक यू।